दोस्तों यह तो आपको पता ही होगा कि हम आंखें खुली रखकर छींक नहीं मार सकते, मगर क्या आपको पता है कि छींक मारने पर 166 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवा पैदा होती है। खांसने पर निकली हवा की रफ्तार 100 किलोमीटर प्रति घंटा होती है और हमारा खून शरीर के अंदर बहुत तेज़ी से सर्कुलेट होता है। आप इसका अंदाज़ा इस बात से लगा सकते हैं कि करीब 20 सेकंड में एक रेड ब्लड सेल पूरे शरीर का चक्कर काट लेता है। दोस्तों हर एक शख्स अपने पूरे जीवन में 4000 लीटर लार पैदा करता है। अगर इस लार को इकट्ठा कर दिया जाए तो 2 स्विमिंग पूल भर जाएंगे। बाय द वे जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।